आज हम बनाएंगे प्याज की चटपटी सब्ज़ी। सबसे पहले तेल में जीरा, फिर राई, हींग और उसके बाद हम प्याज डाल देंगे। इनको थोड़ी देर हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद हम कैरी डाल देंगे, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, नमक सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसको पकने के लिए ढक देंगे थोड़ी देर। जब सब्ज़ी अच्छे से पक जाए तब हम इसके अंदर थोड़ा सा गरम मसाला डाल के मिक्स कर लेंगे। और हमारी चटपटी प्याज की सब्ज़ी एकदम रेडी है, बहुत ही टेस्टी और इजी। आप भी ट्राई कीजिए। धन्यवाद।